मॉडिफिकेशन नहीं है। तो इस बाइक को लेके अभी कल्याणी एक्सप्रेस वे पे मैं गियर टेस्ट करूँगा। तो देखते हैं कि कितना जाता है। आप लोग देख ही सकते हो कि कितना सेफ़ एनवायरनमेंट है, कोई भी गाड़ी नहीं है आगे इस लेन में। तो हेलमेट का वाइज़र करते क्लोज, गाड़ी है नहीं कोई पीछे। आरपीएम रेंज को लेके चलते 4500 पे। रेडी 3 2 1 गो। सेकेंड गियर 100, थर्ड गियर 120। हेलो गाइस, दिस इज़ अर्नब एंड यू आर वाचिंग वेलोसिटी एयर। तो अभी बज रहा है सुबह का 11 एंड मैं निकल पड़ा हूँ मेरा GT 650 को लेके। आज एक प्रॉपर डेडिकेटेड वीडियो बनाएंगे हर एक गियर टेस्ट के ऊपर। तो अभी सीधा जाएंगे हाईवे पे, लेकिन मेरे आगे ये जो अंकल चल रहा है डिस्कवर लेके अपना बेटी को पीछे बैठा के, अंकल बहुत बेकार बाइक चला रहा है। जो बहन पीछे बैठा हुआ है उसका बहुत रिस्क हो जा रहा है। मेरे को इतना हॉर्न दे रहा था पीछे से, मैं ही उनको साइड दे दिया। की तो पेछाओ एरम भावे ले जावे तापर किछु बोलबे। आजकल के दिन में इतना टोटो बढ़ गया है ना, रास्ता में चलाने में बहुत दिक्कत होता है। थोड़ी देर पहले मेरे साथ टोटो वाले भैया का थोड़ा रोड रेज हो जाता, गुस्सा आ गया था क्योंकि वो देख रहा है कि मैं इंडिकेटर देके टर्निंग ले रहा हूँ, उसके बाद भी वो टोटो लेके मेरे आगे घुसा दिया। उसके बाद मेरे को बोल रहा है कि ऐसे चलाओगे तो ऐसा ही होगा। मैं वीडियो फुटेज पूरा रॉ फुटेज अपलोड करूँगा, उसके बाद आप लोग देख के ही जज करना कि किसका गलती था। तो चलते हैं। इधर चेकिंग लेके पुलिस वाले लोग खड़े हैं, लेकिन मेरे को दिखा नहीं वो लोग, क्योंकि वो लोग उस साइड मुंह देके खड़े थे एंड मैं इस साइड से निकल गया। बाइक चलाने का सही टाइम है एकदम सुबह का टाइम, नहीं तो रात का टाइम। ये दिन का टाइम में बाइक लेके निकलना मतलब सिर पे खुद का हेडेक लेना। इतना जैम रहता है रास्ता में हाईवे तक जाने तक कि शांति से चला भी नहीं सकते। घर से निकलते हुए ही एक छोटा सा रोड रेज हो गया, क्या ही बोलूँ, अब दिमाग ख़राब हो जाता है। तो इधर से स्टार्ट हो गया है कल्याणी एक्सप्रेस वे एंड आगे जाके मेरे को मेरा ड्रैग पॉइंट मिलेगा, उधर से मैं स्टार्ट करूँगा फर्स्ट गियर फर्स्ट से फ्रॉम ज़ीरो। लास्ट दिन R15 पे थोड़ा रोलिंग पे मारा था क्योंकि उस बाइक में मेरा हाथ सेट बिल्कुल भी नहीं था, लेकिन ये तो है अपना GT, आराम से चला लेंगे भाई, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये है मेरा ड्रैग पॉइंट। तो इधर रुकते हैं, आप लोग को एक बार GT का ओवरव्यू दिखाते हैं एंड उसके बाद स्टार्ट करते ऑल गियर टेस्ट। तो ये रहा मेरा माइटी कॉन्टिनेंटल GT 650। ये बाइक अभी पूरा ही स्टॉक है, कोई मॉडिफिकेशन नहीं है। तो इस बाइक को लेके अभी कल्याणी एक्सप्रेस वे पे मैं गियर टेस्ट करूँगा। तो देखते हैं कि कितना जाता है। आप लोग देख ही सकते हो कि कितना सेफ़ एनवायरनमेंट है, कोई भी गाड़ी नहीं है आगे इस लेन में। तो इसलिए मैं अभी इधर आके टेस्ट करूँगा एंड मैं भी पूरा ग्लव्स के साथ, हेलमेट के साथ, प्रॉपर गियर्स के साथ हूँ। अभी थोड़ा GT का एग्जॉस्ट नोट आप लोग सुन लो। तो अभी चलते हैं, बैठते हैं, निकलते हैं। तो हेलमेट का वाइज़र करते क्लोज, गाड़ी है नहीं कोई पीछे। आरपीएम रेंज को लेके चलते 4500 पे।
रेडी 3 2 1 गो। सेकेंड गियर 100, थर्ड गियर 120, फोर्थ गियर 140, रास्ता नहीं मिला भाई। फिर से एक और बार ट्राई करते हैं। फर्स्ट गियर 70, सेकेंड गियर 100, थर्ड गियर 120, फोर्थ गियर 140, फिफ्थ गियर 160, फिफ्थ गियर 160। उसके बाद एक और गियर बाकी था सिक्स्थ गियर के लिए। ओ भाई क्या ही पावर है जीटी में। सिक्स्थ गियर तक चेक कर नहीं पाए क्योंकि आप लोग देख ही सकते हो रोड का क्या सिचुएशन है। इतना पुश कर सकता था मैंने किया, बाकी लिमिट के बाहर जाके कुछ नहीं करेंगे। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही रखते एंड बाकी बातें करते नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल। सी या, गुड नाइट एंड स्वीट ड्रीम्स।